अपने सर को कवर किए बिना एक पेपर बैग में सांस ले। अपने घुटने अपनी चेस्ट तक ले आए और आगे की तरफ झुक जाए। ठंडे पानी का छोटा छोटा सिप लें। थोड़ी दरदरी चीनी निगल लें। एक नींबू काट कर चबाएं या सिरके का टेस्ट लें। थोड़ी देर के लिए अपनी सांस को रोक के रखें। ये तरीके सांस लेने के पैटर्न को डिस्टर्ब करते हैं, जिससे आप अलग मसल्स पर ध्यान दे सकते हैं और हिचकी को रोक सकते हैं।